दोस्तों आपके पास कितना भी पुराना फ़ोन हो तो आपके फ़ोन में स्पीकर प्रॉब्लम ज़रूर होता होगा। आपके मोबाइल के स्पीकर बहुत ही कम बजता है। जैसे कि आप कोई गाना सुनते होंगे ना तो स्पीकर का वॉल्यूम बिल्कुल कम आवाज़ आता होगा। यदि आप अपने मोबाइल के स्पीकर वॉल्यूम को बढ़ाना चाहते हैं डीजे डॉल्बी की साउंड में, तो अपने फ़ोन में गूगल क्रोम ओपन कीजिए, इस गूगल पे सर्च कीजिए फ्री फास्ट का स्पेलिंग लिख दिया हूँ। फ्री फास्ट का पहला नाम है, इसी पे क्लिक करें। यहाँ पे आपको वॉल्यूम बूस्टर का सीक्रेट ऐप मिलेगा, सर्च वाले आइकन पे क्लिक करें और यहाँ पे वॉल्यूम लिखे, ये ऐप आएगा, इसी ऐप पे क्लिक करें। केवल 2 मिनट वेट करें, एक डाउनलोड बटन आएगा, डाउनलोड बटन पे क्लिक करें, ऐप ओपन होगा और यहाँ पे दोस्तों आप अपने मोबाइल का जो स्पीकर वॉल्यूम है उसको 200 गुना ज़्यादा इंक्रीज कर सकते हो और आप अपने फ़ोन में डीजे डॉल्बी की आवाज़ में भी गाना वगैरह सुन सकते हो। यहाँ से आपको सारा कंट्रोल मिल जाएगा। वीडियो लाइक करें और इसे ट्राई जरूर करें। बाय।